Hello, good morning children. How are you? Fine and welcome back to बचपन CSBR स्कूल. आपने साउंड्स रीड किए हैं A, E, I, O, U. आपने ये साउंड्स रीड किए ना. कैट, आपने ए साउंड भी रीड किया है. कैट, वैन, डे, कार, ये सारे साउंड्स थे. आपने इनमें चेक किया था किसका साउंड आता है. ए साउंड. जैसे डे, ए साउंड में किसका साउंड आता था हमारा. ए में ए का साउंड आता था ना. तो सेम ऐसे ही आज हम कुछ 3 डिजिट वाले भी हैं, इनको हम रीड करेंगे. बस आपको ये सिंपल सी ट्रिक है. जैसे ये है हमारा ए एन स्पीक किया आपने. ए एन ओके. अब इसके आगे हम एक लेटर ऐड करेंगे तो देखो एक वर्ड बन जाएगा. फॉर एग्जाम्पल एन के आगे हमने वी ऐड किया हमने वी, तो क्या बन गया VAN वैन. स्पीक करो VAN वैन. ओके. ऐसे ही एम ऐड किया MAN मैन. MAN मैन. कौन सा साउंड आ रहा है. ए साउंड. मैन, वैन. ओके. सेम ऐसे ही इसमें P ऐड किया तो देखो पेन. C ऐड किया कैन. ओके. B ऐड किया तो बैन हुआ. ओनली आपको देखो एन में आपने ओनली 1 लेटर ऐड किया. फॉर एग्जाम्पल वी वैन. एम ऐड किया मैन. पी ऐड किया पेन. सी ऐड किया कैन. बी ऐड किया बैन. तो ये सारे हमारे वर्ड्स बन गए. सेम ऐसे ही एट. ओके. विथ साउंड AT एक्ट. स्पीक करो एट. एट में हम ऐड करें फॉर एग्जाम्पल बी, तो BAT बैट. देखो BAT बैट. हमने B ऐड किया यहाँ तो क्या वर्ड बना BAT बैट. ओके. HAT हैट. H ऐड करते ही हमारा AT में HAT हैट. ओके. सेम ऐसे ही M ऐड करेंगे AT में तो MAT मैट. C ऐड करेंगे तो CAT कैट. ओनली C ऐड किया कैट. साउंड किसका आ रहा है ए साउंड. कैट, मेट, हैट, बैट. ठीक है. ऐसे ही R ऐड करेंगे तो RAT रैट. यस. अब देखो आपने AN में हमने ओनली 1 लेटर ही ऐड किया तो वर्ड्स बन गया हमारा वैन, मैन, पैन, कैन, बैन. ओके. ऐसे ही AT साउंड में हमने ओनली लेटर से ऐड करें तो बैट, हैट, मैट, कैट, रैट. ओके. सेम ऐसे ही AG साउंड है. विथ साउंड AG. तो AG साउंड में हमने ऐड किया ओनली देखो B ऐड किया तो BAG बैग. ओके. W ऐड किया WAG वैग. ओके. T ऐड किया TAG टैग. RAG रैग. NAG नैग एग. ओनली आपको क्या करना है इसमें ओनली एक लेटर ऐड किया है हमने. क्या किया हमने इसमें ओनली 1 लेटर ज्वाइन किया. 1 लेटर ज्वाइन करते ही इजी में देखो कितने सारे वर्ड्स बन गए. हुआ ना. ऐसे ही आप अपनी बुक्स रीडिंग करने में भी आपको बहुत इजी रहता है आपको. जैसे ओनली इजी में हमने 1 लेटर ऐड किया तो देखो बैग, वैग, टैग, रैग, नेक. वर्ड्स बने. AG ओनली हमारे पास 2 डिजिट थे. AG 2 लेटर्स ही थे ना हमारे पास AG. तो ओनली 2 लेटर्स में हमने एक लेटर ऐड किया तो हमारा एक वर्ड बन गया. ज्वाइन करके क्या वर्ड बना बैग, वैग, टैग, रैग, नेग. ठीक है. हमारे ये पूरे ज्वाइनिंग करके सारे लेटर से वर्ड्स बन गए. सेम ऐसे ही ये है हमारा नेक्स्ट वाला AR. ओके. विथ साउंड AR आर. स्पीक करो आर. ओके. तो CAR कार. FAR फार. BAR बार. GAR जार. STAR स्टार. आपने देखा है स्टार्स वो. ओके. तो हमने क्या किया AR साउंड में ओनली 1 लेटर्स ऐड किया है. ठीक है. तो 1 लेटर ऐड करके हमारा क्या बन गया वो वर्ड्स बन गया. जैसे CAR कार,
FAR फार, BAR बार, JAR जार, STAR स्टार। ओके, कौन सा साउंड आ रहा है हमारा पीछे? आर, बार। ए साउंड आ रहा है ना, जार, स्टार, आर। ओके, तो हमने ओनली इसमें क्या किया? वन लेटर ऐड किया है, ठीक है। सेम ऐसे ही है हमारा AY साउंड। ओके, अब AY को स्पीक करो, AY को स्पीक क्या? ए। ओके, तो DAY डे, LAY ले, PAY पे, WAY वे, SAY से, डे, ले, पे, वे। ओनली ए में हमने क्या ऐड किया? ओनली वन लेटर ऐड किया। वन लेटर ऐड करते ही देखो हमारे कितने सारे वर्ड्स बन गए। सेम ऐसे ही हम और भी वर्ड्स राइट कर सकते हैं इन्हीं के द्वारा। जैसे वैन के द्वारा AN था, एन में हमने V ऐड किया तो वैन, मैन, पैन, वर्ड्स बने। ऐसे ही 80 साउंड्स था, 80 में एट, स्पीक करो एट, तो एट में हमने ओनली B वर्ड्स ज्वाइन किया, B ऐड किया लेटर, तो बैट, हैट, मैट, कैट। ओके, सेम ऐसे ही AG, एच, बैग, हमें AG नहीं स्पीक करेंगे, बैग, AG एग, तो बैग। ओके, वैक, टैग, रैग, नेक। ओके, हमने AG जो वर्ड था हमारा लेटर से 2, तो उन्हें हम क्या स्पीक करेंगे? एग, तो बैग, वैक, टैग, रैग, नेक। ओके, सेम ऐसे ही AR था, आर। ओके, इसका साउंड्स क्या निकलता है? आर, आर, आर ज्वाइन करके इसका साउंड निकलता है आर, तो CAR कार, फार, बार, जार, स्टार। ओके, क्या साउंड आ रहा था? आर, आर, आर। ओके, सेम ऐसे AY ए, तो ओनली वन लेटर ज्वाइन किया तो DAY डे, LAY ले, PAY पे, WAY वे, SAY से। सेम ऐसे ही आपको और भी वर्ड्स राइट कर सकते हैं हम। ओके, ओके, थैंक यू।